लोनावला जाना है लेकिन बॉस छुट्टी नहीं दे रहा है, तो टेंशन मत लो, तुम्हारा भाई लाया है 2 दिन की आइटनरी, तुम वीकेंड पर भी जा सकते हो। सबसे पहले पुणे या मुंबई से बस या ट्रेन पकड़ो और आ जाओ लोनावला। चेक इन करो होटल या हॉस्टल में, 600 से 700 में मिल जाएगा। सबसे पहले आ जाओ टाइगर पॉइंट, क्लाउड्स को अपने हाथों से छूने के लिए। फिर वहां से आ जाओ बुशी डैम, बुशी डैम से आ जाओ लॉयंस पॉइंट, सनसेट के टाइम सबसे सिनेमेटिक व्यू यही मिलता है। दूसरे दिन आ जाओ पुणे फॉल्स, सुबह सुबह एक शॉर्ट हाइक और जोर से गिरती हुई वाटरफॉल का व्यू देखने। फिर आ जाओ लोहगढ़ फोर्ट, थोड़ा चलना पड़ेगा लेकिन मानसून का असली मजा ऊपर जाकर ही मिलेगा। ऐसे ही और वीडियोस के लिए प्लीज सब्सक्राइब।